हीट, कलर और पोल्यूशन से मेरे बाल रफ और ड्राई हो रहे हैं। फिकर नॉट। पैंटीन मेरिकल रेस्क्यू बॉन्ड रिपेयर कंडीशनर ले आओ। इसमें है मेल्टिंग प्रो वी पर्ल्स, जो बालों में मेल्ट होकर डीपली नरिश और डैमेज को रिपेयर करता है। कुछ ही वॉश के बाद मेरे बाल ज्यादा स्मूथ, सॉफ्ट और मैनेजेबल लगने लगे। और हाँ, इसे मैंने मेसो से लिया है, मेसो मॉल सेक्शन से। और ये 100% ओरिजिनल प्रोडक्ट है और बजट में भी आ जाता है। रेटिंग भी देख लेना, 4.2 है, लोगों को भी पसंद आया है। तो जिसे चाहिए कमेंट कर दो रेस्क्यू, लिंक डीएम में मिल जाएगा।